भाई साहब कभी जीवन में ना तुम्हें गली का कुत्ता रास्ता बताया ना भैया तो उसके पीछे पीछे चले जाना। पर भैया कभी गूगल मैप की बात मत मानना भैया। गूगल मैप की तुम्हारा भाई ने 2400 रुपए का खाली अल्टो में काम कराया भैया। अल्टो एकदम घपाघप रेडी करा दी, शानदार कचाकच। सुधरी की भैया चल रहे हैं नहाने नहाने गए थे भैया, गूगल मैप के सारे सीधी नाले में उतर गई सीधी। 10,000 का खर्चा अभी। ये नहाना धोना क्या, तेल लगाना भैया, किस सुवर्ण बनाया ये गूगल मैप। आगे की डिक्की काम मांगी गाड़ी की भैया, तुम्हारी कसम। भैया नहाने गए थे और 10,000 से नहा के आइए, मन ही ना लग रहा है। और आज 2 दिन हो गए मैं नहाया ना हूँ। डिलीट करो ये गूगल मैप।